हेलो। हाँ सर, आलोक बोल रहा हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हूँ। फ्री है सर वो हाँ जी, तो जी, बात जी, करें। जी, जी, हाँ। तो हाँ, आप डाइट का और उसका पूछ रहे थे ना, तो डाइट का तो कुछ भी सर खाने आप का है। अगर मतलब आप जैसे कुछ जो आपका एक्चुअली सर में देखिए, मैं कल ही से मैं आपको बताया ना कि मैं आपको कल ही बस फॉलो किया। और बस हम्म, अभी मैं 2 ही टाइम, एक सुबह खाया हूँ और एक दोपहर में खाया हूँ। और हम्म, अभी तक मैंने पानी वानी कुछ नहीं पिया, तो मुझे अच्छा फील हो रहा है। मतलब हम्म, अच्छा इन द सेंस कि मतलब जैसे अब मुझे डकार भी आती है, थी बहुत डकार आती है। और गैस मतलब बहुत फॉर्म होती है, इनडाइजेशन भी है मेरा, हम्म। कॉन्स्टिपेशन भी है। मतलब मोशन मेरा ऐसा है कि मुझे सर लगता नहीं है। मतलब मोशन ऐसा है कि मतलब सर एक चीज ये भी है मेरा, मैं जो है ना मतलब वो टोबैको भी खाता हूँ सर, मतलब क्या तम्बाकू खाते भी। हैं? अच्छा। तम्बाकू तम्बाकू तो अच्छा, वो अच्छा। तो वो जब तक मैं नहीं रगड़ता हूँ सर, तब तक मतलब मुझे प्रेशर ही नहीं बनता है। मतलब अब वो भी 10-10 बजे करीब। पहले तो ठीक था, ये बीच में कोविड थोड़ा सा वो हो गया था, तो उसके बाद से अब सर वेट भी कम हो गया है। तो सर अब तंबाकू का आईबीएस आप ये छोड़ मैं कर। सकते हैं, आईबीएस भी, मतलब ये इन सभी चीजों का ना जो स्टिमुलेंट्स होते हैं, इसका साइड इफेक्ट होता है और काफी सीरियस साइड इफेक्ट होता है। अभी आपकी 39 की एज है, ठीक है। इनमें जितने भी हाँ। स्टिमुलेंट है, चाहे स्मोकिंग हो, चाहे तंबाकू हो, चाहे अल्कोहल हो, ये सेक्सुअल हेल्थ को तेजी से गिराने का काम करते हैं। इससे अच्छा। इनफर्टिलिटी बड़ी तेजी से बढ़ती है। और उसके अलावा जो हम्म, दूसरे साइड इफेक्ट्स होते हैं वो तो होते ही है। तो हम्म, इसमें क्या है कि क्योंकि आपका एनर्जी लेवल अप होता है, तो इसको छोड़ना थोड़ा सा आसान हो जाता है एज कम्पेयर टू पहले। क्योंकि उसके बिना तो आप एकदम एनर्जी डाउन होती है, जैसे आपको थोड़ा देर हो जाएगी तो एनर्जी डाउन होगी। कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है कि मैं छोड़ सकता हूँ, मैं नहीं छोड़ना चाहता एंड ऑल दैट। बट बेसिकली क्या है, स्टिमुलेंट के साइड इफेक्ट्स जो होते हैं वो यही होता है कि विदाउट दी स्टिमुलेंट आपका एनर्जी लेवल डाउन होता है। आप पानी कम करोगे तो वैसी डिहाइड्रेशन से आपका एनर्जी लेवल अप रहेगा। हम्म। और पानी तो को सर पुश करना अभी ही होता है। तो सर क्या करूँ फिर, मतलब इसको छोड़ू? मतलब हाँ, सर मैंने छोड़ भी दो। तो बीच में 2 साल तक छोड़ दिया था, लेकिन उसका मैंने सर ऑल्टरनेटिव चीज ये हुआ था कि मैं वो सौंफ और अजवाइन जो है वो फिर नहीं मुंह नहीं, में भर कुछ भी लेता लेने की था। जरूरत नहीं है। बेसिकली होता ये है कि जब आप छोड़ते हो तो स्टिमुलेंट होता नहीं है, तो शरीर में पानी भरने लगता है। अच्छा। तो जब भी आपको थोड़ा सा सुस्ती हो, दिक्कत महसूस हो रही हो, कुछ आलस आ रहा हो, तो वॉक एंड रेस्ट कर लो। वॉक एंड रेस्ट से क्या होता है, यूरिन आउटपुट बढ़ जाता है, जो एक्सेस पानी बॉडी स्टोर करती है ना, वो निकल जाता है। हम्म, हम्म, तो धीरे धीरे करके आपको कंफर्टेबल लगने लगेगा। ओके। और सर जैसे आपने जो खाने का जो मील का जो प्रोसेस है, तो हम्म। उसमें मतलब मैं मीठा तो मतलब जैसे मुझे मीठा भी अच्छा लगता है, तो मैं मीठा मीठा खाने तो के मतलब साथ ले घर में लो, जैसे। खाने के साथ ले लो, रोज हाँ। मत लो पर कभी कभी ले लो। अच्छा, रोज ना खाऊं ना सर? मतलब मैं अगर तो छोटी क्वांटिटी है मेरा। तो रोज भी ले सकते हैं, पर अगर ज्यादा क्वांटिटीज में लेते हैं तो रोज मत लीजिए। तो सर इसमें सर फिर ये इसमें मेरा वेट गेन भी और सब कुछ सही हो जाएगा, मतलब कांस्टेंट? हाँ, सर एक बार मैंने आप मीठे के लिए आप मना नहीं करना। कर रहा हूँ, मैं मीठे के लिए मना नहीं कर रहा हूँ, मुझे नहीं पता आप कितना लेते हैं। नहीं सर, मेरा तो सर ऐसा है कि मतलब मीठे में मेरा कंट्रोल नहीं है। नहीं, मेरा कितना खाते मीठा हैं? ऐसा सर, मीठा ऐसा होता है कि खीर अगर बन गई तो मैं 2 कटोरी भी खा लेता हूँ। और वो बड़ी वाला बॉल खा लेता हूँ। जैसे आज ही मैं बता रहा हूँ, मैंने सुबह भी 2 लड्डू खाए, दोपहर में भी 2 लड्डू खाए। ब्रेकफास्ट के साथ भी खाया, और वो लेकिन साथ ही में खाया। जैसे आपने बताया कि मील के साथ में, मुझे ये समझ में आया कि मील के साथ ही खा लूं। फिर ये ना हो कि बीच में, फिर अभी जैसे मैंने दोपहर के बाद से भी मैंने कुछ नहीं खाया है हम्म। और पानी भी नहीं पिया है, तो नहीं, मैं उसमें मीठा आप ले सर। सकते हैं, मतलब अगर आपको कुछ फील हो जाएगा कभी कभी, कभी कभी हम्म, मतलब हफ्ते में 2 एक दिन छोड़ दीजिए, बाकी 5 दिन खाते रहिए। इतना क्वांटिटी जितना बता रहे हैं इतना भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो सर मतलब वही है। और सर जैसे आपने वो दूध की में मना किया है, तो मैं दही जैसे वो छाछ वाछ लेता था, तो अब मैं वो भी बंद कर दूंगा। बाकी सर एक ये वॉक एंड रेस्ट वाला और ये पानी का वाला एक बार आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिए। और सर अब जब मुझे ये फायदा होगा तो मैं आपको खुद कॉल करके, मैं सर खुद जो आपने बोला ना ये बीआरसी का और इनका रामदेव का ये सब, क्योंकि सर मैं 2 साल से, मैं सही बता रहा हूँ, मैंने ये पानी का जो प्रोसेस है, मैं पानी जो है खाने के 1.5 घंटे 2 घंटे बाद ही पीता था। हाँ, वो ज्यादा, तो उसका बेसिक कारण शायद आप पहले भी यही करते होंगे, 2008 में जब हुआ पाइल्स वगैरह, उससे पहले भी यही करते होंगे। नहीं सर, उस समय तो मैं नॉर्मल ही था सर, उस उस समय समय कितना तो मैं पानी नॉर्मल। पीते थे आप? सर उस समय पानी, सर अब उस समय का इतना ठीक से याद नहीं है, पर लेकिन कुछ अब ऐसा है कि आप सुबह उठ के खाली पेट पानी पीते थे? हाँ हाँ, सुबह उठ के खाली पेट पानी तो मैं पीता ही हूँ। तो मैं कितना? मतलब सुबह आज में ही कितना पीते थे? 2 गिलास, 2 गिलास तो पीता ही था। और खाने के साथ में कितना पी लेते थे?
खाने के साथ में सर बहुत कम, मतलब 1 गिलास ही लगभग पी लेता था बस वही। खाने के बाद में मतलब तुरंत बाद ही फिर पी लेता था। कितना? वही 1 गिलास गर्मियों में? लगभग सर। गर्मियों में सर प्यास ज्यादा लगती थी तो फिर तो दिन भर ही पानी मतलब जैसे हो जाता था। लेकिन सर अभी मैं बता रहा हूँ ऑन एन एवरेज, जैसे अभी मतलब कल तक जैसे मैं अपना नहीं कुछ जो दूसरा करता था वही आज से मैं आप ही का कर रहा हूँ, तो उसमें मैं लगभग ऑन एन एवरेज में 2 लीटर तक पी लेता हूँ। मतलब मैं 5 गिलास पानी जो है दिन भर में मैं पी लेता हूँ। सुबह उठते ही गुनगुना पानी पीता हूँ 2 गिलास लगभग, और फिर उसके बाद जो है खाने के बाद फिर ब्रेकफास्ट तो सर मैं वही फ्रूट ही खाता था, तो इसलिए अब मैंने फ्रूट भी खाना। अब सर जैसे मुझे फ्रूट में जैसे मुझे केला बहुत पसंद है, तो मैं केला खा सकता हूँ सर कि ना खाऊं मतलब? अभी नहीं खाइए, और यूजली तो फ्रूट्स खाना चाहते हैं तो किसी भी फ्रूट के लिए मनाही नहीं है। 15 दिन के बाद जो मर्जी लेना शुरू करिए। अभी फिलहाल क्या है कि आपके ब्लड सर्कुलेशन और आपके मसल्स वीक हैं या टिश्यूज वीक हैं, तो अब जैसे जैसे उनका ब्लड सर्कुलेशन रिस्टोर हो जाएगा 15-20 दिन के बाद, तो हफ्ते 10 दिन में 15 दिन में 1-2 बार ले सकते हैं। अच्छा। और ज्यादा लेना चाहे ज्यादा भी ले सकते हैं, पर अवॉइड करिएगा रोज लेना। नहीं सर मैं हाँ मतलब मैं फ्रूट अभी नहीं खाऊंगा। ये जो 2-3 फ्रूट के महीने बारे तक। में बोलते हैं ना, फ्रूट में फाइबर तो होता ही है, और एक्सेस फाइबर से सीरियस नुकसान होता है। एक्सेस फाइबर बेसिकली एक लोड का ही धकेलने का काम करता है। वो डाइजेस्ट तो होता नहीं, उसका तो काम सिर्फ रफेज होती है, जो कि धकेलने के काम आता है कि खाने को धकेलना है। तो धकेलते रहेंगे खाने को तो पचेगा कब? तो अगर खाना नहीं पचेगा तो ब्लड सर्कुलेशन खराब होगा। तो सर फिर वो कॉन्स्टिपेशन मतलब मुझे जैसे जब मैं सुबह उठता हूँ तो मुझे मोशन क्यों नहीं मतलब फीलिंग ही नहीं आती कि यार प्रेशर क्यों नहीं बन, मतलब वो मेरा आपके प्रेशर ही नहीं सिस्टम वीक बनता। हो जाते हैं ना, आपके टिश्यूज जो है जो उसको पुश हाँ करेंगे जो ट्रिगर करते हैं वो वीक हो जाते हैं बहुत ज्यादा, उसमें ब्लड सर्कुलेशन ही नहीं होता। आप उसको हमेशा ओके। एक चीज को ध्यान रखिए, जो गुब्बारे को फुला के उसकी हवा निकालते हैं तो वो ढीला हो जाता है, तो आप उसको ध्यान रखिए कि आपके अंदर के इंटरनल ऑर्गन्स वैसे होते जाएंगे। तो सर इसका आप बताइए सर, इसमें जो वो मैं आपका आप मुझे सर मेरा यही व्हाट्सएप नंबर है, और इस पे सर आप अरे नया वाला फ्रूट्स के ऊपर प्रोटोकॉल। ना बहुत ज्यादा वो गलत फहमियां फैलाई हुई है कि फ्रूट्स अच्छे होते हैं। ठीक है, टेस्ट होता है, अच्छा होता है, खा लेना चाहिए, बट इतना नहीं खाना चाहिए कि बीमारियां हो जाए। ये जैसे बिस्कुट रॉय चौधरी बोलते हैं, इससे बहुत कॉम्प्लिकेशंस होती है। सर मेरा वेट जो है ना, मैं मतलब वेट मेरा 63-64 था, ठीक था मेरा अभी तक। 10 कब बोला? और और इनका मैंने जो शुरू किया, मैंने करीब 20-25 दिन ही खाया और उससे वेट मेरा एकदम कम हो गया। तो अब सर अब तो मुझे अपने को देख के मतलब मेरे घर वाले भी देखते हैं, कहते हैं कि यार बहुत नहीं, वेट तो जो भी आपका आते इसमें हैं। भी अभी और कम होगा। तो सर वेट फिर तो वेट इसमें भी सर। पानी जो एक्सेस पानी है बॉडी का वो निकलेगा, 2-3 किलो और वेट कम होगा। फिर उसके बाद 2-1 महीने लगेंगे। 2 महीने तक तो आपका एक्सेस पानी लूज होता रहेगा। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके आपका जो खाना खाते हैं वो पचेगा, और आपके मसल मास और बाकी टिश्यूज वगैरह बढ़ेंगे। तो फिर उसके बाद 2 महीने के बाद 2 से 4 महीने में आप कह सकते हैं कि 5-10 किलो वेट इंक्रीज हो जाएगा। तो सर मुझे मतलब ये 5 महीने तक मतलब आपका यही प्रोसेस मतलब पूरा फॉलो, मतलब ये तो मैं 5 क्या महीने लाइफ क्यों, लॉन्ग। लाइफ लॉन्ग ये है। हाँ। आपको इसमें सारा कुछ तो है कि इसमें आपको कभी ज्यादा पानी पीना है, कभी कम पीना है, कभी बराबर पीना है। तो इसमें बेसिकली ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट तो नहीं है। आप जो हार्ड एंड फास्ट करते हो ना, जैसे कि यही करना है, वही हम्म। बीमारी का कारण होता है। अगर आप जितने भी लोग हेल्थ कॉन्शियस है उन्हीं को प्रॉब्लम होती है। जो हाँ लोग हाँ सब उल्टा नहीं। सीधा करते हैं उनको कुछ नहीं होता। तो सर जैसे अभी जैसे मुझे मान लीजिए जैसे आज भी मुझे थोड़ा प्यास लग रही है बीच बीच में, तो मैं बीच बीच में सिप करके थोड़ा सा पी सकता हूँ पानी मतलब? अवॉइड करिए, वॉक एंड रेस्ट कर लीजिए। वॉक एंड रेस्ट अगर आप घर पर ही हो तो वॉक एंड रेस्ट कर लो। अगर आपको ज्यादा मुंह सूख रहा है तो 1 घंटा तक कंटिन्यूअस कर लो, लगातार कर लो। 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो, फिर 5 मिनट चलो, 5 मिनट लेटो। ऐसे करने से आपके मुंह में पानी आने लगेगा, प्यास खत्म हो जाएगी। अभी ओके आपके तो शरीर में मतलब वो बहुत पानी है। तो मुंह में जो सलाइवा आता है फिर मैं उसी को मतलब swallow कर लूँ, है ना हाँ हाँ, वो सर? चलो मतलब करते रहिए। हाँ, वो तो मतलब उसी से फिर मेरी प्यास मिट जाएगी। हम्म। ठीक है ठीक है सर। तो सर इसका आप मुझे एक बार क्योंकि सर आपने मुझे एक्चुअली सर प्रॉपर वो प्रोटोकॉल सब वो अभी भी मुझे पता नहीं है। मैं तो बस वो इतना मोटा मोटा समझा कि बस खाने के साथ पानी पीना है। तो मैं अभी तो अभी 10 बस दिन वही। यही करिए। अभी आप 10 दिन यही करिए, उसके बाद चेंज होगा। अच्छा फिर एक बार फीडबैक भी दे दीजिए तो मैं फिर बता दूंगा। उसमें आपको एक एक करके समझ में आ जाएगा। फिलहाल आप 7 दिन, 6-7 दिन बिल्कुल ऐसे ही चलते रहिए। मतलब यही करना है मुझे, 200 ml पानी खाने के साथ खाना है। आपका खाना और इंक्रीज हो गया ना, अब 200 की 250-300 ले सकते हो। अगर आप बोल रहे हो कि दोपहर को 4 रोटी खाते हो तो 300 ml तक जा ले सकते हैं आप, 1 गिलास।
हाँ सर, मैंने आज मतलब मुझे लिटरली मतलब 1:30 बजे भूख लगी, तो मुझे देखी थी जब मैं 8 साढ़े 8 बजे जब मैं नाश्ता किया, एक प्लेट पोहा खाया, तो उसके बाद मुझे 1:30 बजे भूख लगी, और भूख लगी तो फिर मैंने 4 रोटी खाया, चावल खाया, 2 सब्जी थी और दाल थी, तो ये खाया। उसके बाद फिर मैंने 2 लड्डू भी खाए। तो आपकी तो जितने वेट और हाइट है ना, आप ये थोड़ा सा ज्यादा खाओगे ना तो उससे गैस बनेगी, तो थोड़ा सा कम अच्छा कर तो, लीजिएगा। तो सर फिर मतलब 3 रोटी खाऊं? हाँ, अगर आप सर चावल भी खा रहे हैं और मीठा भी खा रहे हैं और वो सब खा रहे हैं ना, तो 3 रोटी इज मोर देन एनफ। अच्छा, ठीक है सर। एक्चुअली मेरे साथ थोड़ा ये भी दिक्कत है, जैसे वो डॉक्टर सर ऐसे ना, ये लोग इतना दिमाग में भर रखा है, तो मुझे ना थोड़ा कंफ्यूजन है। मेरा ना सर कंट्रोल नहीं है सर खाने में, और थोड़ा सा वो या कंट्रोल तो इसलिए नहीं दिमागी। होता क्योंकि जो आप खाते हो वो पचता नहीं है, और जब पचेगा नहीं तो आपके वाइटल ऑर्गन्स को जो एनर्जी चाहिए होती है वो मिलती नहीं, तो एकदम से आपको भूख लगेगी। अब आपकी बॉडी में हमेशा कुछ ना कुछ एनर्जी स्टोर रहती है, तो जब आपको भूख लगे और आप 2-3 बारी वॉक एंड रेस्ट कर लोगे तो भूख अपने आप खत्म हो जाएगी। अगर आप कहो तो आप 6 दिन के बाद में अगर आप 2-3 दिन बिल्कुल भी ना खाना खाओ ना पानी पियो तो भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, ना भूख लगेगी ना प्यास लगेगी। भूख और प्यास का बेसिक कारण समझ में आ गया हमें, उसके हिसाब से हम कंट्रोल कर लेते हैं सब चीजों को। और उसके बाद आप ये समझ लो कि जिसको डायबिटीज होती है उसको तो कहते हैं कि भाई भूखा नहीं रहना चाहिए, फास्ट नहीं करना चाहिए। अगर डायबिटिक भी इसको 15 दिन के बाद 2 दिन नहीं खाए तो उसको कुछ नहीं होगा, ना शुगर नीचे होगी ना कुछ और कॉम्प्लिकेशन होगी। ठीक है सर, ठीक है। तो सर फिर ये जैसे वॉक एंड रेस्ट में मुझे बस एक तो सुबह सोने के बाद जो है 3 बार वो करना है, 3 राउंड करना है, और सोने से पहले तो 3-3-6 ये हो गया। और बाकी दिन में जो है मतलब 2 घंटे में मतलब मैं जितना कर सकूं, है अगर ना? घर पर ही है तो घंटे में 5 मिनट चल लीजिए फिर तो। और जो सुबह करना है वो तो आप समझिए ना कि उसको थोड़ा सा गैप देके करना है, इकट्ठा लगातार नहीं करना। लगातार तभी करना है जब प्यास लगे, थोड़ा अनकंफर्टेबल फील हो ना, तभी करना है। तो आपने सर अगर चाय सुबह पीते वाला थे, चाय पी छोड़ा है तो उसकी वजह से सर दर्द हो सकता है। जब भी सर दर्द हो आपको तो 1 मिनट चले, 5 मिनट रेस्ट करें, इसको लगातार 1 घंटा तक कर लेंगे तो सर दर्द और बाकी जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व हो जाएगी। तो सर सुबह गैप कैसे सर, वो चीज समझ में नहीं आई मुझे सुबह थोड़ा जल्दी उठ मतलब। जाइए, उसके बाद 5 मिनट चल के लेट जाइए, सो जाइए दोबारा से आधा पौना घंटा 1 घंटा, फिर चल लीजिए। अच्छा, लगातार मत करिए सुबह। ओके। मतलब वो जो आपने जो मतलब वेबसाइट में जो दे रखा है वो वैसा मुझे नहीं फॉलो करना है ना सर? वो बोला तो वो हुआ है कि ज्यादा फायदा तो वो होता है अगर स्प्रेड करके करें, और जो वर्किंग लोग हैं उनके लिए कॉम्प्लिकेट वो होता था दिक्कत। पर ये देखा है कि जो लगातार करते हैं ना उसका जो बेनिफिट होता है वो बहुत रेस्ट्रिक्टेड होता है, बहुत कम टाइम के लिए होता है। तो जितना उसको ओके स्प्रेड ओके आउट करके करेंगे वो ज्यादा अच्छा रहेगा। ओके ओके। फिर जितना गैप ले तो ऐसे ही मतलब दिन में मैं वही कर लूँ, जैसे अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, बिल्कुल उसके बाद बिल्कुल। में 5 मिनट वॉक कर लूँ, और फिर उसके बाद रेस्ट कर लूँ। तो सर हाँ रेस्ट की जो पोजीशन होगी मुझे लेटना है या मैं बैठ के भी कर सकता हूँ? दिन में तो मैं बैठ के। दिन में बैठ जाइए जब सुबह और ऑड आवर्स हैं जिसमें आप ठंड की वजह से वैसे भी लेटना चाहते हैं तो उसमें लेटना भी अच्छा रहेगा। लेटना इज ए बेटर कंडीशन, पर आप जब काम कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बैठ के भी कर सकते हैं, पर लेटना इज ओके डेफिनेटली बेटर, खासकर स्टार्टिंग में ना। जितना, क्योंकि बेसिकली इस सब का कनेक्शन होता है डाइजेशन और एनर्जी के डिस्ट्रीब्यूशन से। आपके बॉडी में एनर्जी कम होती है तो लेट के आप ज्यादा से ज्यादा तेजी से रिकवर कर पाएंगे। पर बैठना इज ऑल्सो ओके इन द सेंस जहां पर अवेलेबल नहीं है ऑप्शन। तो मतलब सर फुल लेइंग पोजीशन यूर सेइंग, और लाइक मतलब मैं थोड़ा सा मतलब कुछ सपोर्ट लेकर के भी अगर सोफा वोफा में भी लेट गया तो बैक अगर आप पोजीशन में आंखें तो। बंद करके लेट जाओगे, आप कोई भी काम करते हो एनर्जी खर्च होती है। अगर आप किसी चीज को वीडियो भी वॉच कर रहे हैं ना, देख भी रहे हैं या कान हम्म, सुन भी रहे हैं, तो भी एक्स्ट्रा एनर्जी लगती है। आप स्पीकर को, माइक को, किसी चीज को यूज करोगे तो एनर्जी लगती है। तो सेम थिंग हैपेंस विद अवर बॉडी ऑल्सो। आप किसी भी ऑर्गन को यूज करेंगे तो एनर्जी लगेगी, चाहे आप बिल्कुल स्टिल बैठे हैं, चाहे आप पलक पलक नहीं भी झमकाओ, अगर आप आंखों से देखोगे तो आंखें एक्स्ट्रा एनर्जी यूज करेंगी। तो रेस्ट ओके करना ओके। एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है रिकवर करने का किसी भी प्रॉब्लम में। ठीक है सर। तो ठीक है सर, फिर मैं, और पानी का तो आपने बता ही दिया कि मतलब जी जी। 200 ml जो है मतलब हम्म, अभी मतलब 1 हफ्ते तक मैं यही कंटिन्यू करता हूँ। जी हाँ। और वॉक एंड रेस्ट जो है स्प्रेड आउट मतलब उसमें जो है स्प्रेड सेशन में ज्यादा कर लेता हूँ जी जितना हाँ। भी कर सकूँ। हम्म। तो वो फिर उसके बाद सर फिर मैं आपको फिर फोन ठीक करता हूँ। ठीक है, ठीक। थैंक यू। और सर इसमें जैसे अगर मैं मतलब आपका जो फीस जो भी है सर वो भी आप बता दीजिएगा मुझे, मतलब मुझे इसमें
दो ही सेशन में मतलब अगर दो ही मेरे मील में मुझे अगर समझ में आ रहा है तो मुझे ये थोड़ा उम्मीद है कि मतलब ये रिकवर हो जाएगा। तो आप मुझे रिकवर बता होने के अलावा दीजिएगा। लाइफ में ना इस बीमारियों के अलावा ओवरऑल हेल्थ भी इम्पोर्टेंट होती है। जैसे मैं आपको सेक्सुअल हेल्थ का बता रहा हूँ, उसका एजिंग का बता रहा हूँ आपको। अगर आप 50-60 साल के अंदर ऑलमोस्ट 50% लोगों को हार्ट की, ब्लड प्रेशर की, डायबिटीज की कुछ ना कुछ कॉम्प्लिकेशन शुरू हो जाती है। आपकी ये कंडीशन के साथ में गूगल करके देखिए ना, लिंक बिटवीन आईबीएस और लिंक बिटवीन कॉन्स्टिपेशन एंड ब्लड, ये जो ब्लड शुगर, ब्लड प्रेशर, हार्ट की डिसीज, स्ट्रोक, तो इन सब के चांसेस बढ़ जाते हैं। सबका कनेक्शन वहीं से होता है। तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि लाइफ लॉन्ग के लिए आपकी लाइफ को एंजॉयबल बना देती है। आप नहीं तो सुबह से उठकर ये सोचो कि आज का दिन कैसे गुजारना है, तो वो एंजॉयमेंट नहीं होता। सीरियसली वो वही है, यही सिचुएशन की रहती है। सुबह उठो, काम में मन नहीं लगता, सर अलग भारी सा रहता है, ये रहता है, और मतलब एनर्जी लेवल एकदम डाउन है। मतलब ऐसा लगा कि अब लाइफ खत्म ही ऑलमोस्ट, मतलब अब ये ऐसी सिचुएशन आ गई थी। और ऐसी तो सिचुएशन ये में लग सेक्सुअल की तरफ, चीजों की तरफ तो ध्यान ही नहीं जाता ना, सोच ही नहीं सकते। एग्जैक्टली सर, वो वही चीज है। तो सर इसमें आपकी जो वेबसाइट है उसमें आईबीएस का आपने इसमें पानी, कोल्ड वाटर, ठंडा, गर्म वाटर, तो सर अब पानी मतलब क्या नॉर्मल वाटर ही ले लूं, वही चलेगा? कभी भी कोई भी रूटीन मत फॉलो करिए, किसी को भी फॉलो मत करिए। आप हमेशा चेंज करते रहो, कभी ठंडा लो, कभी गर्म लो, कभी गुनगुना लो, सब तरीके का मिक्सअप लो। अच्छा ये अच्छा रूल्स जो अच्छा। बनाए गए हैं ये बीमार करने के लिए बनाए गए हैं। कुछ भी रूल फॉलो ओके करोगे तो बीमार हो ओके, जाओगे। रूल मत कभी कभी भी मत फॉलो करो कोई भी। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, गॉट इट सर। हाँ मैं समझ गया। मतलब ये नहीं है कि मुझे 7 दिन अगर अब ये करना है तो मुझे पानी भी वही ठंडा, नहीं है ऐसा, नहीं मतलब आप 2 लड्डू वही खाते हैं ना, आप बोल रहे हैं कि आपसे रहा नहीं जाता, यहाँ तो 1-1 किलो खत्म हो जाता है। सही। नहीं सर, मैं भी मतलब पहले मतलब वही ज्यादा मीठा सर ज्यादा मैं खाता ही हूँ थोड़ा, मतलब मुझे मैं रुका तो नहीं जाता आपके स्कूल में। कंपैरिजन में बता रहा हूँ, हमारे तो 1-1 किलो एक सिटिंग में, आधा आधा किलो तो बड़ी कॉमन सी बात है। आधा किलो एक सिटिंग में खत्म करना, एक 10 मिनट में खत्म करना। सब वही मैं बता रही हूँ कि मैं भी मतलब खत्म करने की बात आती है तो फिर कोर्ट में अभी कर लेता हूँ, लेकिन अब चक्कर क्या है कि वेट क्योंकि कम हो गया, हम्म, डाइजेस्ट हो नहीं रहा, तो हम्म। इसीलिए मैंने कम कर दिया है, नहीं तो आपका फिर वेट मैं कम खाता। हुआ है तो इसका मतलब है कि आप डायबिटीज के भी प्रोन हो रहे हैं। तो हो सकता है 2-4 हाँ साल में वो प्रॉब्लम भी होना शुरू हो जाए। एनीवे, अब ये शुरू करेंगे तो आपको मतलब वही है कह रहा हूँ, इसका एक फायदा नहीं है। दूसरी चीजों का क्या होता है कि आप कोई भी दवा खाओगे वो आपके मेटाबॉलिज्म को और लो करेगा, और आपके रिस्क फैक्टर जो आपकी बीमारियां है उसको और पास लेकर आएगा आपके। आपको जो बीमारी 10 साल में होनी है, दवाइयां लेके 5 साल में हो जाएगी। तो सर ये मैं एसिडिटी की और ये सब की जो दवाई जैसे अगर मैं खाता हूँ तो ये सब अब कुछ अब सब बंद कर दूं या हाँ फिर हाँ, मतलब बंद जैसे? करिए सर। दवाई का आप एक समझ लो, जो आप एसिडिटी की दवा लेते हो, अगर आप उसके साइड इफेक्ट, उसके वर्किंग मैकेनिज्म समझ लोगे ना, इन्हीं दवाइयों के साइड इफेक्ट्स आप ढूंढोगे तो उसमें लास्ट में एक सेंटेंस लिखा होता है, इट कॉजेज कैंसर ऑल्सो। ओके, मतलब इवन आयुर्वेदिक सर, आयुर्वेदिक ऑल्सो? तो आयुर्वेद में और उसमें फर्क क्या है? आयुर्वेद के लिटरेचर होते नहीं है, आयुर्वेद के आपको साइड इफेक्ट मिलेंगे नहीं कहीं पर, ठीक है, क्योंकि वो एक ऑर्गेनाइज नहीं है चीज। ये फिर भी थोड़ा बहुत ऑर्गेनाइज है एलोपैथी, और इस एलोपैथी में आपको मिलते हैं। अब होम्योपैथी के साइड इफेक्ट्स की कोई वेबसाइट नहीं होगी, बिकॉज दिस नो स्ट्रक्चर, इट इज अनऑर्गेनाइज सेक्टर। सेम थिंग इज विद आयुर्वेद ऑल्सो। ऑर्गेनाइज कहाँ है? आप आयुर्वेद की किसी दवाई के बारे में कुछ जानना चाहो तो कहाँ इन्फॉर्मेशन मिलती है? हाँ हाँ, वो करेक्ट तो करेक्ट। एक टेलर्ड मेड, मतलब अनबायस्ड, जो आयुर्वेद प्रैक्टिस करते हैं उन्हीं के द्वारा दी हुई होती है ना, कोई इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन तो नहीं है। तो और दूसरी चीज है, आप मेरी लैंग्वेज में कहें तो आई यूजली से आयुर्वेद, होम्योपैथी एंड एलोपैथी, इन सब का पैकिंग डिफरेंट है, इट्स वन एंड सेम थिंग। आप जैसे लहसुन हाँ। खाते हैं कोलेस्ट्रॉल इसको कम करने के लिए, ब्लड थिनर की जगह पर, तो आपको क्या लगता है कि मेडिसिन में कुछ और होता है? उसमें भी इसी के सबसे वो होते हैं कंपोनेंट्स। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। तो इट्स डिफरेंट पैकेजिंग, और हर आदमी अपने, क्योंकि देखो, ना तो एलोपैथी से फायदा होता, ना आयुर्वेद से होता, ना होम्योपैथी से होता। तो अल्टीमेटली दीज गाइज जस्ट कीप ऑन सेइंग वी आर बेटर देन दैट ऑन दिस ग्राउंड, वी आर बेटर देन दिस ऑन दिस ग्राउंड। हर दवा का नुकसान होता है। आपको मैं एक नटशेल में एक चीज बताता हूँ। एक गिलास पानी लो, उसमें 1 चम्मच नमक डाल दो, उसको टेस्ट करो। आपको नमक ज्यादा लग रहा है, कम कैसे करोगे? करेक्ट। पानी और डालेंगे, पानी और डालने से नमक कम हो जाएगा। हाँ हाँ एग्जैक्टली। और पानी को कम ज्यादा करके आप नमक को कम ज्यादा कर सकते हो, ठीक है।
दिस इज व्हाट इज नीडेड बाय द बॉडी प्रिसाइजली, पानी कम ज्यादा करना, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो कि आप पानी में नमक ज्यादा है, अब उसमें चीनी डाल देते हो, तो वो थोड़ा सा ब्लंट हो जाता है, तो आपको इतना फर्क नहीं पड़ता, पर नमक तो है, उसमें चीनी और चलेगी। उसमें आटा डालेंगे तो भी इफेक्ट होगा, उसमें कुछ और डाल देंगे तो वो भी होगा। तो जो एक प्रोटोकॉल होना चाहिए वो सिर्फ पानी का होना चाहिए, उसको किसी भी और सॉल्ट से, किसी भी और चीज को, और ये जो प्रोटोकॉल्स होते हैं दे आर नॉट प्रिसाइज, और इसलिए कॉम्प्लिकेशन पैदा करते हैं। आपका नमक ज्यादा है, नमक कम करो, बात खत्म हो गई। आपको उसके लिए दूसरी चीज खाने की क्या जरूरत है? तो दवाइयों में कुछ पता थोड़ी होता है, थ्रू एक्सपीरियंस दे दो कि यार ऐसा कंडीशन पैदा हो रहा है तो ये दे दो, थोड़ा आराम मिल जाता है, बट वो साइड इफेक्ट क्रिएट करेगा ही करेगा, क्योंकि जो चीज ज्यादा थी उसको तो कम किया नहीं। आपके शरीर में कुछ चीज कम ज्यादा होती है तब प्रॉब्लम होती है, उसको हाइड्रेशन डिहाइड्रेशन से ही मैनेज होता है वो। तो अगर आप एक ही रूटीन फॉलो करोगे तो दिक्कत आती है। तो जब आप पानी को कम ज्यादा करते हो, इसी तरीके से गुनगुना पानी, ठंडा पानी, इन सबका अलग अलग रोल है। ठंडे पानी का अपना रोल है, गुनगुने पानी का अपना है, गर्म पानी का अपना रोल है। आप तीनों करते रहोगे तो आपकी बॉडी शेप में रहेगी हमेशा। आप जिस तरीके से इनका अलग रोल है, इनके अलग साइड इफेक्ट भी हैं। ये मत सोचिए कि गर्म पानी का साइड इफेक्ट नहीं है या गुनगुने पानी का साइड इफेक्ट नहीं है, ठंडे का नहीं है, सबका है। आप थोड़ा थोड़ा सब करते रहोगे तो वो साइड इफेक्ट नहीं होंगे, सारे बेनिफिट ही बेनिफिट मिलेंगे आपको। इसलिए कह रहा हूँ कभी भी किसी के भी कोई रूल फॉलो मत करो, कभी भी किसी की एडवाइस मत लो। डॉक्टर के तो मतलब डॉक्टर का तो एक सिंपल सा रूल बना रखा है कि डॉक्टर जो कहे उसका उल्टा करो। ओके ओके। मेरे पिताजी एक बार हॉस्पिटल में थे, एटीएस के आसपास की एज थी, एंड एटीएस के बाद में डॉक्टर ने बोला कि जी अब इनके बचने की पॉसिबिलिटी जीरो है, अब दुनिया के कहीं भी चले जाओ इनको लेकर, ये ठीक नहीं हो सकते, अब मरेंगे ये, ठीक है। मैंने उसको क्या बोला, मैंने कहा तुम एक काम करो, अब मरना तो तय है, 10 15 20 दिन महीना इससे क्या फर्क पड़ता है, 4 दिन ऊपर हुए, 4 दिन कम हुए, ज्यादा हुए, अदरवाइज ऑल्सो इज नॉट इन हिज सेंसेस। तो अभी कोई लाइफ एंजॉयबल भी नहीं है कि 20 दिन जी गए तो बहुत मजे आ रहे हैं उनको। लेट्स डू वन थिंग, तुम जो कर रहे हो उसको उल्टा करके देखते हैं, क्योंकि जो तुम करना चाहते हो, जो तुम्हारा प्रोटोकॉल है, उसे तो मरना तय है। करेक्ट करेक्ट। तो उल्टा करके देख लेते हैं क्या होता है। तो बहुत कूदे किल चिल्लाए, मैं तो फिर राइटिंग में दे दिया, मैंने कहा जितने भी तुमको घर वालों से साइन चाहिए सब कर देते हैं, तुम जो भी मेडिसिन दे रहे हो उसकी उल्टी देनी शुरू कर दो। और राइटिंग में हुआ और बच गए, 2 दिन लगे ठीक होते हुए, उसके बाद 7 साल निकाल गए। तो आप इससे समझ सकते हैं कि दवाइयों के नुकसान कितने होते हैं। आप उल्टी दवाई देने का तो मतलब समझ ही रहे हैं ना। हाँ हाँ नहीं करेक्ट। आप अगर यूरिन बढ़ाने के लिए दे रहे हैं तो यूरिन कम करने के लिए दे दो। समझ गया सर, समझ गया। तो कुल मिलाकर के वही आपका मतलब कंसेप्ट वही है कि पानी, लेकिन सर चक्कर क्या है ना, मतलब देखिए वो अब आपने इतनी रिसर्च की है ना, तो यू आर अवेयर ऑफ द फैक्ट कि मतलब हाँ ठीक है मेरी बॉडी की क्या डिमांड है। अब हम लोग तो सर मतलब परेशान है, चोट खाए सिंपल सी बात कहूँ, यूजली क्या होता है कि हमें भी नहीं, मुझे भी नहीं पता चलता है कि अब दूसरा कोई फोन करता है ना, तो हमें भी नहीं पता होता कि ये सिम्टम है, इसको क्या करना है, क्योंकि वो सिम्टम पानी ज्यादा होने की वजह से भी हो सकता है और कम होने की वजह से भी हो सकता है। तो उसका एक ही असूल होता है कि भैया कितना पानी पी रहे हो पिछले 2 दिन से, 3 दिन से, जो बोले उसको उल्टा कर दो, ठीक हो जाता है। सिंपल सा थंब रूल ये है। ओके ओके। तो इसलिए मेडिसिन का भी सेम होता है। मेडिसिन 4 दिन खाओगे, 4 दिन के बाद वो जो फायदा कर रही है वही नुकसान करने लगती है। अगर आप कोल्ड एंड कफ की मेडिसिन खाते हो तो 3 4 दिन तक वो कोल्ड एंड कफ को कम करेगी, और उसके बाद में वो कोल्ड एंड कफ को बढ़ाने का काम करती है। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। मेडिकल साइंस का बहुत बड़ा फ्रॉड है। हाँ सर, ये चीज अब मैं समझ पा रहा हूँ सर कि जो आपने जैसे ये चीज कैसे मुझे सजेस्ट की कि 200 ml आप 250 ml जैसे आप बोल रहे हो कि पानी के लिए, तो मैं पहले तो मतलब ऑलमोस्ट दिन भर में 2-2.5 लीटर पी ही लेता था। 6 ग्लास तो मैं 5-6 ग्लास तो मैं पी ही लेता था। तो गर्मियों में तो और भी ज्यादा रहता है ना इसे। हाँ हाँ हाँ, गर्मियों में तो ज्यादा ही होता है, ये तो है नो डाउट। लेकिन अब गर्मी सर्दी में कभी भी आपको ज्यादा पानी की जरूरत होती नहीं है एक्चुअली में, अगर पूछा जाए तो आप गर्मी में भी बिना पानी के 2-2 दिन रह सकते हैं बिना किसी टेंशन के। अब इस बेसिकली प्यास लगती क्यों है? आपकी बॉडी का जो पानी होता है वो 3 जगह होता है। ब्लड होता है सिर्फ 10% ऑफ द टोटल फ्लूइड, और बाकी जो होता है सेल में और सेल के स्पेस के बीच में होता है। तो ये भूख प्यास तब लगती है जब आपका ब्लड वॉल्यूम कम हो जाता है, उससे ब्लड सर्कुलेशन भी खराब होता है। जब आप खाने के साथ पानी पीते हो तो इमीडिएटली 24 घंटे के अंदर ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाती है, जितना होना चाहिए 24 घंटे में ठीक हो जाता है। दुनिया में इससे फास्ट कोई सिस्टम नहीं है बहुत सिंपल, पर इससे तेज तरीके से काम करने वाली कोई चीज नहीं है। मरता हुआ आदमी 2 दिन में खड़ा हो सकता है।
ओके, खाने के साथ पानी जरूर पीना चाहिए, सही नहीं, बात है। जरूर नहीं पीना चाहिए, अगेन आई एम सेइंग, हाँ, सब उल्टा करना ओके। चाहिए। आप इतने दिनों से खाने के साथ नहीं पी रहे, तो इसलिए पहले तो 10 दिन खाने के साथ पियो, तो उसके जो डेफिशिएंसी, जो इम्बैलेंस उसने क्रिएट किया वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद में आप एक बारी खाने से पहले पियो। सुबह का खाना जैसे है, तो सुबह से 1 घंटा, खाने से ब्रेकफास्ट से 1 घंटा पहले ले लो, खाने के साथ मत लो। लंच और डिनर में खाने के साथ लो। फिर उसके बाद भी आपको लगे इम्बैलेंस हो रहा है, तो इसको फिर चेंज कर लो। फिर आप ब्रेकफास्ट के भी पहले लो और लंच के भी पहले लो और रात के डिनर के साथ में ले लो। इसमें भी प्लस माइनस करना होता है, तो कभी भी एक ही सिस्टम फॉलो नहीं करना है। ओके, मतलब सर पहले ले सकते हैं, लेकिन बाद में फिर नहीं, वो भी तो एक होगा ना, मतलब हफ्ते में जैसे एक अभी दिन, अभी जिस दिन तो। आपको 3 लीटर 3.5 पीना है, उस समय तो बाद में भी लेना है, पहले भी लेना है। एक दिन तो सब कुछ करना है ना। ओके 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 ओके, नहीं सर, वही एक्चुअली मैंने अभी तक आपको प्रोटोकॉल नहीं देखा सर, हाँ, मैंने अभी अभी आप कल रात सिंपल में। रखो ना। अभी हाँ आप वही। इसको 6 दिन में कॉल करेंगे तो फीडबैक सेशन भी हो जाएगा और पता भी चल जाएगा। बीच में भी अगर कोई दिक्कत हो तो कॉल करके बात कर लीजिएगा। नहीं नहीं सर, डेफिनेटली। और सर अगर जैसे आप जो बोल रहे थे कि जूम कॉल का है, तो वो क्या प्रोसीजर है, आप मुझे बता दीजिएगा, मतलब हाँ, मैं आपको व्हाट्सएप जूम डाउनलोड कर लीजिए मोबाइल पर, फिर कर लेंगे अभी नेक्स्ट वीक में। हाँ हाँ हाँ, श्योर सर, श्योर सर। और फिर आपने जो बोला था ना कि वो बीआरसी का, अगर वो, तो मुझे थोड़ा फीडबैक, मतलब मुझे सर ऐसी कोई पॉजिटिव वाइब्स आ रही है कि मतलब मेरा लग रहा है कि जब यार 2 ही टाइम, मतलब 2 सेशन में ही अगर मुझे ऐसा हुआ, एक दिन में 2 सेशन अगर सर उसके चक्कर में ब्रेकफास्ट मत हो। रहो। अभी एक जिस दिन हाँ ज्यादा सर। पानी पियोगे उस दिन भी आपकी हालत खराब होगी। और ये मतलब दिक्कतें ऑन ऑफ होती रहती हैं। आज नहीं, आपने आपने पानी आज आपने आपने जो बोला था पिया ना ना, कि हाँ नहीं, ये हाँ हाँ प्रॉब्लम्स हाँ। भी कम ज्यादा होती रहती है। अभी आपने पानी पिया, आपका ब्लड वॉल्यूम ठीक हो गया, आपका सब कुछ ठीक हो गया, ठीक है। अब ये जितना भी हम्म, ब्लड वॉल्यूम इधर हुआ है, सारा का सारा आपके सेल्स में चला जाएगा। आपके ब्लड की फिर वही हम्म, वही हालत हो जाएगी पहले वाली। फिर आपको थोड़ी सी हम्म, डिस्कम्फर्ट होना शुरू होगा कल परसों में। तो इसका एक अच्छा, प्रोसेस है। इसका प्रोसेस में करीब करीब 3 महीने लगते हैं, पर हाँ, शुरू के 2-4 दिन में आपको बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद ये हाँ, ऑन ऑफ होता रहेगा और उसके बाद 3 महीने में आप ये कह सकते हैं कि आप 95% 100% के आसपास पहुंच गए हैं। ओके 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 ओके, ठीक है सर, नहीं सही समझ गया सर। नहीं एटलीस्ट सर देखिए, मतलब आपसे सर बात करके ये फील हो रहा है ना कि मतलब आप कम से कम आप जो चीज बता रहे हो जेन्युइन चीजें बता रहे हो। नहीं आजकल सर कोई बताता कोई नहीं है, वो ये बोलेगा कि आप डॉक्टर के पास जाएंगे भी तो वो बोलेगा ये खाते रहो खाते रहो खाते रहो। अब खाते तो रहे हैं, लेकिन अब मैं 2 साल 3 साल से ये एलोपैथी खा रहा हूँ, मैं कब से खा रहा हूँ, फिर होम्योपैथी की 1.5 साल खाया, फिर आयुर्वेदिक भी आपको मैं ट्राई बताऊं, किया। आज की डेट में कोई किसी डॉक्टर को 200 रुपए देके खुश नहीं होता। वो बड़ा अच्छा। डॉक्टर है तो कोई 500 दे देगा, कोई 700 दे देगा। लोग अपनी मर्जी से। एक मेरे पेशेंट है जो कि असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस है बेंगलोर में। हम्म। उनको उन्होंने कुछ दिनों के बाद मेरे को 1000 रुपीज भेज दिए। उसके हम्म, बाद अगले महीने कहते हैं और कितना भेजना है। मैंने कहा जी एक बार दे दिया बस, बहुत है, अब इसके बाद कभी नहीं भेजना। और आपको फैमिली में किसी को प्रॉब्लम हो आप कभी भी कॉल कर सकते हो। उसके बाद उन्होंने अभी तक 7000 रुपीज भेज चुके हैं। अब आप ये देखो कि कोई बंदा किसी डॉक्टर को, मैं खुद पर्सनली किसी डॉक्टर को 2 रुपए नहीं देना चाहता जिस तरीके से वो बिहेव हम्म, करते हैं। और वो अपनी मर्जी से, और मर्जी से भी नहीं, मना करने के बावजूद। मैं अभी बात कर रहा हूँ, हाँ जी कितने देने, नहीं कुछ नहीं देना आपको, बिल्कुल नहीं देना। उसके बाद फोन रखो, खटाक से पैसे आते हैं। तो वो आदमी को फील हो रहा है कि उसको फर्क। अब ही माइट बी कंफर्टेबल विद मनी, उनको पैसे की कमी नहीं होगी। और लग भी रहा है कि वो काफी अमीर है, उनका फैमिली बैकग्राउंड का भी। तो बेसिकली क्या है कि इट्स नॉट अबाउट मनी, इट्स अबाउट कि आपको सेटिस्फेक्शन कितना मिल रहा है, आपको ये कितना लग रहा है कि जेन्युइन है, कुछ गड़बड़ नहीं है। वही सर, इसीलिए मैं आपको वही बता रहा हूँ कि जैसे अभी आपने यही बताया कि मतलब ठीक है, मतलब अभी आज आपको 3 दिन अच्छा लगेगा, लेकिन फिर हो सकता है ओवर द पीरियड ऑफ 3 मंथ्स उसमें आपके अप एंड डाउन से आएंगे ही आएंगे। तो फिर ये चीजें कोई नहीं बताता, ये चीज आपने बताई, तो वही मैं बोल रहा हूँ कि सर मुझे जैसे पॉजिटिव वाइब जैसे आ रहे हैं कि लग रहा है कि हाँ यार और साथ में मैंने अपने कलीग को भी, उसको भी वही प्रॉब्लम है, मतलब एसिडिटी बहुत ज्यादा हो जाती है, सीने में जलन और पेट में दर्द, और ये पूरा एब्डोमेन वाले एरिया में पूरा दर्द होना, ये सब चीजें। तो वही है कि मतलब परेशान है सर। अब जो परेशान रहता है, जैसे आपने बोला ना कि बीआरसी का आपने कंप्लेन, सर अब वही है कि अब कंप्लेन बिल्कुल करेंगे, लेकिन सर पहले एक बार ठीक तो हो जाए। कंप्लेंट क्या, जो मतलब चीजें वो गलत बोलता है, टेक्निकली गलत बोलता है, उसको बोलो तो वो सुधरने की कोशिश नहीं करता। हमें तो आप बताओ कि जी ये गलत हो रहा है, हम तो रात दिन उसके बाद सोचते रहते हैं कि भैया इसको ठीक कैसे करना है।
उसका पेशेंट से Correct. 10,000, 20,000, 50,000 लेने के बाद में उसको नुकसान होने लगता है, तो उठा के फोन भी रख देता है, मतलब कोई फोन भी नहीं अटेंड करता फिर। और विष्णु रॉय Correct. चौधरी ने इतने चिले चपाटे रखे हुए हैं जो फोन अटेंड करने के लिए, खुद तो आता ही नहीं लाइन पर कभी भी। करेक्ट करेक्ट। नहीं सर, नहीं सर, नहीं, वो बात आपकी मुझे जेन्युइन लगी सर, वो बात सही है। और सर ये उनके प्रोटोकॉल से ना मेरा वेट एकदम लॉस हो गया, तो मैं उससे लेकिन अभी आपने छोड़ो, ये वेट बताया। लॉस तो कुछ भी नहीं है, आपको पता। अभी मेरे पास जो पेशेंट आते हैं ना विष्णु रॉय चौधरी के, लीवर की लास्ट स्टेज की बीमारी होती है एसाइटिस, जिसको एसाइटिस होता है वो 2 साल में मर जाते हैं 50% लोग। नंबर 1। नंबर 2, जितने भी कैंसर होते हैं, कैंसर जब 4th स्टेज में होता है, लास्ट स्टेज का मतलब होता है जब पेशेंट के बचने की उम्मीद 0% हो जाती है, ठीक है। हर कैंसर में लास्ट स्टेज में एसाइटिस होता है, पेट में पानी भरने लगता है, पेट फूलने लगता है, ठीक है। हाँ। ये जो कंडीशन होती है इसको एसाइटिस बोलते हैं, और दुनिया में इसका कोई इलाज नहीं है, कोई दवा नहीं होती इसकी। इस प्रोटोकॉल फॉलो करने के बाद महीने के अंदर आदमी ठीक हो जाता है बिल्कुल। मेरे जो पहले पेशेंट थे एसाइटिस के, उनका नंबर भी एक ही डाला हुआ है। इनफैक्ट वो सबसे पहले पेशेंट थे जब मैंने इसको डॉक्यूमेंट करना शुरू किया था प्रॉपर वे में, यूट्यूब वगैरह पर डालना शुरू किया था। तो वो 4 साल हो गए उनको ठीक हुए, एंड ही इज परफेक्टली फाइन, कोई दिक्कत नहीं है, एंड ही वाज 70 ईयर ओल्ड। ओके। अब वो जब प्रोटोकॉल नहीं फॉलो करते ना, वो भी ऐसे ही करते हैं, बीच में साल 2 साल के बाद फिर टेढ़ा बेड़ा करने लगते हैं। तो फिर बीच में एक बार 1 साल पहले हुआ था, उनका ब्लड प्रेशर 170 तक पहुंचने लगा। फिर उनको बोला कि भाई इसको फॉलो करो स्ट्रिक्टली और बाकी अपना छोड़ दो। तो करने के 1 हफ्ते के अंदर ब्लड प्रेशर फिर 120 पर आ गया, जो भी कॉम्प्लिकेशन थी सब खत्म हो गई। आप इस सिस्टम को करने का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि कभी कॉम्प्लिकेशन हो भी ना, फिर दोबारा से जैसे सिस्टम पर आते हैं 1-2 दिन में पूरा ठीक हो जाता है, फिर आपको 3 महीने वेट नहीं करना होता। ओके, ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है सर। यही। नहीं तो ब्लड प्रेशर कभी ठीक होते देखा है, और वो भी 5 दिन में। अगर आपके कांटेक्ट में कोई भी डायबिटिक बंदा आता है जिसको डायबिटीज का पहली बार पता चला है या 4-6 महीने साल हुआ है और टाइप 2 है, इस सिस्टम को फॉलो करने के 7 दिन के अंदर उसका डायबिटीज खत्म हो जाएगा परमानेंटली। सर मेरे अंकल भी हैं तो वो भी डायबिटिक ही हैं, तो मैं मतलब सर अभी तो मैं खुद ही नहीं समझ पाया हूँ, लेकिन मतलब ठीक है, मैं उनको बोलूंगा आपके कि आपसे बात करेंगे, उनसे कंसल्ट करेंगे। ठीक। और ठीक है सर, फिर मैं 1 वीक करता हूँ और उसके बाद फिर मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा, फिर नेक्स्ट वीक फिर आपसे मैं बात करता हूँ सर। ठीक है, थैंक यू। फिर मैं आपसे फिर अपना वो फीडबैक भी मैं आपको बता दूंगा कि कैसे क्या है। तो वही है। थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू सर।